एक दफा का जिक्र है। आसमान पर काले बादल छा गए और तेज बारिश होने लगी। जंगल के तमाम परिंदे और जानवर अपने अपने घरों में छिप गए, लेकिन एक नन्ही चिड़िया चंचन, जो अभी उड़ना सीख रही थी, बारिश में भीग गई और कांपने लगी। वो एक दरख्त की टहनी पर बैठ गई और बारिश के रखने का इंतजार करने लगी, लेकिन बारिश और तेज हो गई। उसी वक्त एक नन्हा सा बारिश का कतरा उसके पास आकर गिरा। चंचन अफसरदा होकर बोली, ऐ बारिश के कतरे, तुमने मुझे बिल्कुल भगा दिया है। मैं बहुत थक गई हूँ। बारिश के कतरे ने मुस्कुराकर जवाब दिया, प्यारे चंचन, अगर मैं न बरसता तो पौधे कभी न अगते, फूल न खुलते और तुम्हें घोंसला बनाने के लिए पत्ते न मिलते। चंचन हैरत से बोली, वाकई तो तुम तो बहुत अहम हो। बारिश के कतरे ने कहा, जैसे तुम्हारी चहचहाहट जंगल में खुशी बिखेरती है, वैसे ही मेरी बूंदें जमीन में जिंदगी लाती हैं। ये सुनकर नन्ही चिड़िया खुश हो गई और बारिश के साथ गाने लगी। बारिश बरसे छम छम छम, पौधे झूमे थम थम थम। कहानी से सब, हर छोटी से छोटी चीज की अपनी एक अहमियत होती है। हमें कभी किसी को कमजोर या बेकार नहीं समझना चाहिए। मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल फन विद AI को लाइक और सब्सक्राइब करें।